Hi guys, good morning. Welcome to Mr. and Mrs. Gigi. So, Mr. Gigi is working out on the terrace right now. आज का टॉपिक आपको बता देती हूँ क्या है. बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आपको बहुत मजे आएंगे. मैंने अपने पुराने ब्लॉग में आपको बताया था, we are going to do redecorate one wall, which is long pending. बहुत सालों से we've been trying to do that. ये आपको जो पीछे दिख रही है, basically this is my room and पीछे है ये वॉल. जैसे बाहर निकलो दरवाजे से, there is this very long wall जो खाली है, क्योंकि हमने खाली अभी तक इसलिए रखी थी बिकॉज वी वॉन्टेड टू पुट फैमिली पिक्चर्स ऑन दिस. गौतम एंड आई हैव बीन डिसाइडिंग टू डू दिस फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, पर हो ही नहीं पा रहा बिकॉज यू नो कभी हम सोचते हैं कि इसको ट्रैवल वॉल बनाएंगे, कभी हम सोचते हैं फैमिली वॉल बनाएंगे, फिर कभी हम लोग खुद बिजी हो जाते हैं, कभी अनायका छोटी थी, वी डिडंट वॉन्ट कि यहाँ पे ज्यादा ठक ठक हो, फॉर वट एवर रीजन हो ही नहीं पाया था. अब हम करेंगे, बट हमारा अब मेन स्ट्रगल क्या है कि हमें उसके लिए पिक्चर्स शॉर्टलिस्ट करनी है, उसके लिए हमें मार्केट जाना है, फ्रेम्स चूज करने हैं. गौतम की चॉइस अलग है थोड़ी, मेरी चॉइस अलग है. सो लेट्स सी कि हम क्या फाइनलाइज करते हैं, वो सब हम आपको पूरा प्रोसेस दिखाएंगे. बट मैं आपको एक बार अच्छा सा व्यू दे देती हूँ वॉल का, बिफोर और आफ्टर, ताकि आप देख सकें. एंड मेरे को भी नहीं पता आफ्टर क्या होने वाला है एक्चुअली. एंड गौतम को मैं कॉल करके नीचे बुलाती हूँ फटाफट, क्योंकि उसका वर्कआउट अभी तक खत्म हो गया होगा शायद. राइट नाउ आई एम स्टैंडिंग इन माई रूम एज वी वॉक आउट. This is the wall. Actually, ये भी एक wall है जो भी आधी अधूरी है, पर अब सारे काम एक साथ नहीं हो सकते guys. तो ये है वो wall जो हम डेकोरेट करने वाले हैं. और ये वैसे हमारा आइडिया था ट्रैवल वॉल, क्योंकि ये वाली होने वाली थी फैमिली वॉल और ये होने वाली थी ट्रैवल वॉल, क्योंकि तभी हम एक दिन कहीं भी हमने ट्रैवल किया था, वहाँ से लाए थे a place called Hvar in Croatia. और उस दिन से हमने सोचा था ये ट्रैवल वॉल बनेगी, पर आज तक बन नहीं पाई है. तो मे बी वी कैन डू अ मिक्स ऑफ ट्रैवल एंड फैमिली वॉल. लेट्स सी, गौतम से डिस्कस करके बताती हूँ मैं. हाय हाय, कल ने वॉल की डिस्कशन मैंने एक्चुअली व्लॉग स्टार्ट कर दिया है. तो हाँ okay. तो फिर क्या करना है अब यहाँ पे? Let me have my protein first. I just finished my workout. Oh. I need to have my protein as soon as I finish my workout. Even I forgot to have it. Chal, मैं भी okay, let me take out yours also. So this year, Gautam and I have decided to be more health conscious and include more nutritious food in our diet. और अगर आप भी मेरी तरह एक active workout regime follow करते हैं, so we need to ensure कि हमारे diet में काफी protein rich food. उसके लिए, I have been consuming this HK Vitals Protein Up for Women. It is specially curated for women and for their health, fitness and beauty needs. और स्मिति की तरह मैं भी HK Vitals का Protein Up Active लेता हूँ. इसका एक serving 2 scoop का होता है, जिसे मैं 200 ml पानी में मिलाकर I get a total of 12 grams of protein. इसमें है high strength triple blend protein, जो help करता है in building your muscle and mass strength. और इसमें है 40% triple blend protein, whey, casein और soy के साथ, which helps you build your stamina so you don't get tired the whole day. So what is different from other regular protein powders is that this one has ingredients such as green tea extracts and garcinia, which helps in weight management. Also, it helps fulfill 100% of your daily requirement for biotin and collagen. Gautam, you remember I was having such a bad hair fall a few months back? Look bad at all? Yes, because this has really helped me with my hair fall also. And agar aap log dekh sakte hain, toh meri skin bhi kafi glowing aur radiant lag rahi hai. I hope you guys will agree. So this is a 100% vegetarian protein. It has oats fiber and ashwagandha, which helps in digestion and relieve stress. Basically, ये वाला जो मैं ले रही हूँ ना variant, this is a non-veg one because this has real marine collagen. But if you are pure vegetarian, you have an option for that as well. मैं इसका एक scoop एक glass पानी में डालती हूँ. इसमें भी variants हैं. I think you get one mango and vanilla also, but I love the chocolate one. और इसमें 20 essential nutrients जैसे zinc और vitamin D, which helps keep your immunity intact. So I highly recommend you guys to have this HK Vitals Protein Up Active. Because in one delicious shake, you can get your daily requirement of protein and nutrition. Cheers. Yummy, right? अगर आप लोग भी इसे purchase करना चाहते हैं, तो I'm putting a link in the description below. अगर आप वो link use करेंगे और मेरा code use करेंगे, आपको मिलेगा 10% off. Can you imagine? Wow. Thank me later, guys. Moving ahead, wall की discussion कर ले? हाँ, wall की discussion कर ले. हाँ, तो मैंने कुछ pictures shortlist करी हैं. I think तूने भी करी है. नहीं, but let's see which pictures. It's a small wall. We can't put like 20,000 pictures. No, but at least 20 pictures. 10 तेरी choice की 10 pictures. नहीं 10 नहीं. मेरी तो at least 18 होंगी. तेरी 2 हो सकती. यार मेरे पास बहुत है. उसमें से भी 18 ढूंढनी भी बड़ी. आज के मैंने frame already बना लिए हैं भाई. कैसे? बना लिए.
पर मेरी चॉइस भी होगी फ्रेम में. ओके ठीक है, देखते हैं कैसे फ्रेम है और मैं डिसाइड करूंगा कहाँ है कि पुटअप होगा. ओके यही होएगा. हाँ पर किस कॉर्नर में कौन सा फोटो किधर जाएगा, कौन से लेवल पे कौन सा आ रहा है. हाँ तो अब हम लोग पिक्चर्स शॉर्टलिस्ट करने जा रहे हैं. मेरा ये ओपिनियन है कि आई थिंक वी शुड हैव अ यू वांट टू फर्स्ट डू द ट्रैवल. मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा. तो हमने एक चीज डिसाइड की है बिटवीन मी एंड द ऑडियंस कि हम इसी वॉल पे ट्रैवल प्लस फैमिली वॉल कर देंगे क्योंकि वो अदर वन इज वेरी स्मॉल फॉर फैमिली वॉल. तो ये हम एक साथ कर देंगे. तो ओके फाइन, इट शुड जस्ट बी नाइस पिक्चर्स. ठीक है ट्रैवल पिक्चर्स भी होंगी उसमें लेकिन फैमिली के साथ भी क्योंकि इट्स अ ह्यूज वॉल, वी कैन डू लॉट्स. तो सिंपल है, एक पिक्चर तो मम्मा के साथ लगा दो, एक पिक्चर पापा के साथ लगा दो, एक पिक्चर बाबा के साथ लगा दो, एक पिक्चर माँ के साथ लगा दो, एक पिक्चर चाचू के साथ लगा दो. चाचू के साथ तो कई सारे आ सकते हैं. एक लगा दो साथ. हाँ नहीं, एक मेरे को वो बड़ी अच्छी लगती है. दिवाली की नहीं थी हमारी, एक गणपति की है. क्यों शो ये वाली जो मेरे को एक अच्छी लगती है. हाँ ठीक है ये अच्छी ये वाली. गाइस बहुत फिल्मी है बट ठीक है. ये मेरी एक्चुअली डीपी है फेसबुक. एकदम भी रियल नहीं है. क्यों मतलब फोटोग्राफर ने आके फोटो क्लिक करी है तेरी. पोज किससे मारा है ये क्या है, रियल पोज भी होना चाहिए ना. ये अच्छी है बड़ी रियल. हाँ फिर क्या करूँ, फिर कुछ नहीं करो. ये देखो बहुत गंदी है ये, कान खींच रही है बेबी मेरी. तो क्या फोटो है, कितनी गंदी शक्ल बनाई है उसने. तू शॉर्टलिस्ट कर, एक फोल्डर बना. अच्छा ये वाली. हाँ क्यूट है पर तू सबसे रीसेंट क्यों ले रहा है, बचपन की भी तो लेनी है. अच्छा सिर्फ गोवा ट्रिप जो अभी अभी हम करके आए हैं 10 दिन पहले उसकी सारी निकालता जा रहा है. पुरानी निकाल तो मेरे को थोड़ी फील आएगी. जल्दी ढूंढो, जल्दी खत्म करो. ये करनी है कृष्णा वाली. हाँ ऐसे बहुत सारे कर सकते हैं छोटे छोटे. एक काम करते हैं, एक बहुत सारे उसका कोलाज एक छोटे छोटे का भी हो जाएगा. कुछ डिसाइडेड नहीं है, बकवास करी जा रहे हैं. अच्छा लोगों के साथ पहले निकालो, इनमें से कोई चाहिए. फुटबॉल खेलते हुए कैनू की बड़ी क्यूट फोटो. तेरी और मेरी हनीमून की भी लगेगी. सिर्फ नायका वॉल नहीं है इसका नाम. पर हनीमून का हम बेडरूम में भी लगा सकते हैं. ओके लगाया तो नहीं आज तक. दैट्स योर फॉल्ट. एवरीथिंग इज माय फॉल्ट. नो इट्स नॉट एग्जैक्टली. लूकस के साथ भी लगी. ओ एक बहुत अच्छी है होली की. लूकस और तेरी वो मेरी फेवरेट है. और एक लूकस और नायका की भी बड़ी क्यूट है, प्यारी भी. याद है जब हम अलीबाग गए थे वहाँ एक लूकस और एनू की. और एक मॉल्डीव्स की है हमारी बड़ी क्यूट. एनू की ये वाली भी लग सकती है कोई. हाँ ये अच्छी है. ये देखो एक ये ऐसे दिवाली की पोज टाइप चाहिए. फिर वही पोजिंग वाली होगी. मतलब यू कैन हैव वन लाइक दैट बट यू कैन हैव मेनी लाइक दैट. एक्चुअली इतनी फोटोज है. तू क्या कर रहा है, दिखाई तो एक भी नहीं अभी तक. ढूंढ रहा हूं क्योंकि इसने सिर्फ अपनी फोटोग्राफ्स को वो किया हुआ है. क्या कुछ भी नहीं किया हुआ है. सिर्फ अपनी सोलो फेवरेट मैंने इसलिए किया है कुछ और काम के लिए यार. एक सेकंड रुक. फेवरेट कुछ और काम के लिए किया है. नहीं इसने सिर्फ अपनी सोलो पिक्चर्स जो है वो सारी फेवरेट. ये सोलो है, ये सोलो है, ये सब सोलो है. पर ये देख ये सब सोलो है. ये देख. हां ठीक है बीच में सोलो है. ये देख ये निकाल क्यों नहीं रहा फेवरेट वाली. तो ढूंढ रहा हूं ना उसमें से. ये पेट वाला निकालता हूं ना, कम पेट वाला. ये देखो बकवास कर रही है, थोड़ा लग जाएगी बिकनी में मेरी. मम्मी पापा आके देखेंगे वॉल. ये देख ये भी अच्छी है. एक तो दिवाली सीरीज लग सकती है जो मॉम और हमारी होती है. ये वाली भी है एक सीरीज. हाँ ये भी अच्छी है. नायका के बाल साइड पे दिखा दूंगी सारी. अगर तुम लोग दिखनी नहीं ना और तुम्हें समझ नहीं आ रहा है क्या किस बारे में कॉन्वर्सेशन हो रही है हमारी, सारी दिखाऊंगी मैं. एक बार एनु जब 6 months की हुई थी तब भी हमने उसका बर्थडे पार्टी की थी. पार्टी तो नहीं की थी, केक काटा था. विक्रम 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 बेताल. कुछ नहीं है, फिल्मी पोज लग रहा है. Guys, but it's not about solo picture. आपको लग रहा होगा कि ये नायका है पर नहीं, ये गौतम है. ऐसा juxtapose करके लगा सकते हैं. नहीं क्यों, कोई वॉल का कोई थीम नाम की चीज है कि थीम क्या है. First it was travel, then you made it everybody, then you said everything. I mean everybody मतलब everybody is traveling ना. Everybody is traveling, then put everybody is traveling. And one we can put out that London one also with नायका. वो यहाँ लगी हुई है गौरव के साथ. एक उसकी बड़ी अच्छी है गणपति नहीं, जो उसने अपनी डीपी भी लगाई हुई थी गौरव ने. यार हर 2 मिनट में मेरा ये बंद हो जाता है व्हाट्सएप. ऐसी मेरे पास और भी है क्यूट क्यूट. ये गौरव और रानू की बड़ी क्यूट है. हाँ मेरे पास भी है ऐसी. यार ये तो उन्हें लगा सकते हैं. ये तो लेबर रूम में जब नायका पैदा हुई थी उसमें मैं तो फटी फूटी पड़ी हूँ ना, मतलब कटी कुटी. तो बहुत गंदी निकाल रहा है पता है. मैं सिर्फ मोमेंट्स देख के एंजॉय कर रहा हूँ. क्या बात करता है यार. देखो उसकी जब मैं मोटी छोटी लगाता हूँ ना तो बहुत कंसर्न हो जाती है नायका की. ये कौन है छोटी में भी. ये देखो
कहानी पड़ेगी ना। बड़ी क्यूट है फोटो तो, पर नायका कुछ अजीबोगरीब पुरानी लगती थी। उसने खुद ही अपना नाम रखा है गोली गप्पो। बाय द वे जिन लोग को नहीं पता, नायका ने अपना खुद का नाम रखा है गोली गप्पो नोनी गुप्ता। और उसमें एक भी वर्ड रॉन्ग नहीं होना चाहिए क्योंकि आपको सिखा के छोड़ेगी। इट्स गोली गप्पो नोनी गुप्ता, सो यू कांट से नोना बीच में या गोला। और अगर आपने वो गेस कर दिया तो नेक्स्ट नाम आ जाएगा सोशल बटरफ्लाई। हाँ, माय अदर नेम इज सोशल बटरफ्लाई। आजकल नया नाम है मटको रानी, जो भी इसको कुछ बोल देता है। ये नाम किसने बोला है उसको मटको रानी? हम लोग भी बोलते हैं मटको रानी। किसने बोला है? नंदू ने बोला था शायद मटको रानी। और गोली गप्पो नोनी गुप्ता, वो तो अपने अपने इसने वर्ड्स ले लिए। जैसे कोई कुछ बोल रहा होता है ना कि गोली या कुछ, किसी ने बोल दिया, इसने सारे जॉइन करके अपना नाम बनाया है कि ये अच्छा साउंड कर रहा है। गोली गप्पो नोनी गुप्ता। हाँ, ये भी पसंद आ गया नाम। मैं उसको कई बार बोल देती हूँ चंटो, चंटो माई मम्मा, चंटो माई। कहती हूँ शी लाइक्स ऑल द सतरंगे नाम। बनना तो उसने मेरे जैसे ही है, क्यों नहीं। हाँ, ये वाली बड़ी क्यूट सीरीज है। चलो ठीक है, हम काफी सारी फोटोज है, फाइनल शॉर्ट लिस्ट कर लेंगे। ये भी अच्छा है। नहीं यार, तो बहुत ही नॉर्मल पिक्चर्स निकाल देता है ना, जिसमें कोई वो है बैकग्राउंड ना कुछ। ये बहुत दूर का है, दूर का नहीं चाहिए, यू नीड क्लोज अप। एग्जैक्टली, ये मैं बोल रहा हूँ कि आप बोल रहे हो? मैं कंफर्म कर रही हूँ कि तूने आज पहली बार ठीक बात बोली। तो हर एक बर्थडे का होना चाहिए ना एक सीरीज, होना चाहिए 6 months, 1 year, 2 year, एक ही वॉल ऐसे करके। तो मेरी सीरीज के साथ ठीक नहीं है, ये अच्छी नहीं गाइस। बोलो हाँ, सब कह रहे हैं बड़ी प्यार की। रियली, किसने बोला? देख लियो नीचे कॉमेंट। और मैंने रिजेक्ट कर दिया, सॉरी। तेरी और मेरी एक नहीं लगाई हमने, हम अंदर लगाएंगे। क्यों? मुझे उस वॉल पे वो फैमिली वॉल बनना है। तो तू और मैं फैमिली नहीं रहे? अब रहे ना, तभी तो बोल रहा हूँ। क्या बोल रहा है? अंदर लगना चाहिए। ये क्या बदतमीजी कर रहा है मेरे साथ? मेरे साथ फोटो ही लगाना चाहता, सिर्फ नायका वॉल बोलना फिर उसको। नायका वॉल मैंने नहीं बोला। तूने ऐसी कोई भी फोटो निकाली जो नॉन नायका थी? ये नॉन नायका है इसकी फोटो। ट्रैवल वॉल है ना, या फिर फैमिली वॉल है, तो सारी फैमिली होनी चाहिए, ट्रैवल होनी चाहिए। इसमें मोस्टली नायका ही होने वाली है, वी नो दैट। But Lucas, everybody has to be part. हमारी वेडिंग, हमारा हनीमून, वो सब भी होता है। Where is all that? ठीक है, ठीक है। तो कहाँ लगाएंगे इधर? Already भरा पड़ा है पूरा कमरा। एक आध फ्रेम है रखने की जगह बस। ये लगा दें? कौन सी वाली? ये वाली। तूने बोला ना पर्सनल वॉल नहीं है। Guys, जिन्होंने नहीं देखा ना ये वाला व्लॉग था एक हमारा, जिसमें मैं ये, इसने मुझे डरावना बनाया था मेकअप। डरावना? इससे अच्छा मेकअप कोई कर सकता है? देखा था आपने वो व्लॉग? नजर ना लगे वाली तिल के साथ गौतम ने मेरा मेकअप किया था। प्लीज गो एंड वॉच दैट व्लॉग, मुझे याद आ गया, बहुत फनी था। सेमी जोकर भी लग रही है। वही लग रही हूँ बेताल, ऐसे लिपस्टिक ना बाहर पूरी लगी हुई है। और कहते मैंने बेस्ट मेकअप किया है, एफर्ट तो मारे थे बंदे ने। ऐसी बात, चलो जल्दी चलते हैं फिर वहाँ जाके देख लेंगे। okay, चलो। शॉर्ट लिस्ट मतलब कर ली हमने कोई कोई शॉर्ट लिस्ट मेरे फोन में भी। अब हम वहाँ जाके क्या कहते हैं उसको, प्रिंट्स निकलवाने हैं। ठीक है, लेट्स गो। लेट्स गो। कौन सी पिक्चर्स देख रहे हैं? Let's go. ये वाली नहीं लगानी। Let's go. Guys, ये अपने आप को ही निहारता रहता है पूरे दिन। मेरे पास अब प्रूफ है गौतम। मैं क्या हार्डली कुछ देख रहा था, गलती से निकल गई थी। जी नहीं, ये तब से ना इसकी सारी जो आधी से ज्यादा फेवरेट्स है ना वो खुद की पिक्चर्स हैं। That's the truth, guys. You see who puts up posts? You'll understand from that. उससे क्या होता है पोस्ट लगाने से? हाँ तो मैं पोस्ट के लिए खींच रही हूँ। ठीक है चलो, लेट्स गो। मैंने आपको बिल भी भेजा दीजिए सर। नहीं नहीं, यहाँ एक फ्रेम्स का दुकान है जिसमें सारे फ्रेम्स बना लगाते हैं, वो अलग अलग तरह के फ्रेम्स है वहाँ पे। निकल गए हैं, कोई होश नहीं है, कहाँ है दुकान? इतने कॉन्फिडेंस से मुझे इतने दिन से बोल रहा है एक दुकान है जहाँ पे सारे फ्रेम्स होते हैं। अच्छा, चलो यहाँ तो हैं। चलो स्टूडियो 90 तो चलो। 2 मिनट में फ्रेम बना के दे देते हैं। अब निकलने के बाद कह रहे हैं वो है कहाँ दुकान, पूछता हूँ। देखो छोटी छोटी चीज ऐसे हस्बैंड वगैरह करते रहते हैं, शुड बी यूज्ड टू इट। तो मैंने कब कहा है इनको तो बताऊं, मैं बड़ी चीजें जो वाइफ करती है। क्या कर दिया मैंने? मर्डर। देखा सीधे दिमाग कहाँ जाता है मर्डर। बड़ी चीजें तो क्या कर दूंगी, मुझे डर लग गया है गाइस। ये अगर होना होता तो 5 साल में हो जाता। से कभी मेरा मर्डर हुआ तो एक कल्प्रिट ये भी हो सकती है, मैं ही होंगी। लेकिन होगा नहीं मर्डर, इतना बुरा किया नहीं, इतना बुरा क्योंकि किसी के साथ तो तूने बिल्कुल भी नहीं किया। खुद ही बोल रहा है मुझे मर्डरर और मैं बोल रही हूँ हाँ ओके। तो तेरा दिल टूट रहा है। पहली बात तो
अगर मर्डर होना होता तो इन 5 साल में हो जाता, क्योंकि अब क्या होएगा, अब तो हम ठंडे पड़ गए। अच्छा हाँ, लड़ाई शड़ाई वाले फेज तो निकल जा चुके हैं अब। ऐसा होता, सोचो इतनी जल्दी लड़ाई शड़ाई वाले फेज निकल जाते हैं। तूने तो मुझे शादी से नो दिस इज नो, शादी से पहले इसने मुझे कहा था नो फाइटिंग, नॉट इवन वन। थैंक गॉड कुछ तो याद है, शादी चाहे भूल जाएंगे। मिल गया, आ गई है वो जगह, क्योंकि हमारी गली के बाहर ही थी वो। हमें लग रहा था हमें बहुत दूर जाना है अभी। और ये वाइट फ्रेम ही चाहिए, कैन यू सी सम वाइट फ्रेम, सिंपल वाइट फ्रेम। वो फ्रेम्स अंदर है, खुफिया जगह है। ओ वाओ, यहाँ इतने सारे फ्रेम्स हैं। ओ, वी कैन चूज। सी, आई नो। हाँ, दिस काइंड ऑफ। या, दिस काइंड ऑफ सिंपल वाइट फ्रेम। या। इट्स लाइक दिस ओनली ना? या। तो साइजेस यू कैन। काफी आर्गुमेंट के बाद हम इस नतीजे पे पहुंचे थे कि हमें वाइट फ्रेम्स चाहिए। एक और रूल बनाया है हमने, जो पिक्चर्स गौतम और मैं दोनों यस करेंगे सिर्फ वही प्रिंट होंगे। ये नहीं खाली उसकी मर्जी की, खाली मेरी मर्जी की प्रिंट करेंगे तो हंड्रेड्स हैं। You want this plain? No, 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 I want this. Okay, okay. Can I see that one? Because that gives that little wooden feel. Is there a little reality? This is a plain and this is a... Yes, correct. नहीं, ये ज्यादा बड़ी हुई। ये ज्यादा हो गई। आई एम लुकिंग लाइक सास बहू शो। अच्छा, पिक्चर हो चुकी। बट दिस वन एंड दिस वन, ऐसा दो साइजेस अच्छे लगते हैं। और जो हमारा साइज है वो कम से ये इस साइज। ये बेटर। हां, सो लेट्स नॉट हैव लेस देन 8x10। 6x8 इज वेरी स्मॉल। पीपल कांट सी यू। दिस इज वेरी स्मॉल ना? या, बट इफ इट्स लोअर देन यू कैन पुट द स्मॉल। इट्स हाई देन यू कांट। सो यू कैन हैव मोर। आई थिंक दिस शुड बी द मिनिमम साइज। सी, दैट साइज फॉर माय चाइल्ड। तो मुंह लटका के वापस आ गए हमारी बेचारी वॉल, इसका उद्घाटन नहीं हो पा रहा। वो क्या रहा है गौतम, यू थिंक वी विल सक्सीड? यस, दैट्स व्हाई आई एम ओपनिंग द कंप्यूटर। ये देखो, इनका काम शुरू हो चुका है अपना। ये देखो, ये कितनी प्यारी फोटो। कितनी सिंपल काम होता है कि फ्रेम खरीदो और उसमें फोटो लगा दो। तो करना, हमारी लाइफ में हर चीज उल्टी क्यों चल रही है? मतलब पहले हम दुकान पे चले गए हैं, इमेजिन, ऑर्डर दे देते हैं, फिर याद आया ओ डिजाइन तो सोचा ही नहीं, ओ फ्रेम का साइज तो सोचा ही नहीं, ओ पिक्चर्स कौन सी वाली दे। ये सब हो रहा है दुकान पे पहुंचने के बाद। बहुत हम शॉप टाइम के लोग हैं। So you think I'm not prepared? What is this? Toolkit. What's that? नीचे रख ले जमीन पे, सारा गंदा करेगा। What the hell is this? ये ठोकना नहीं है, खील। तू करेगा? Of course. And there's a tape also, we can measure and decide what you want to put where. Cool am I? I'm not prepared. Yeah, you are not prepared, but you're doing everything now. पापा भी यही करते थे, मेरे पापा same, exact. पापा नहीं करते, ये मेरा नहीं है, ये उन लोगों का है, मैं बोरो करके ले आया हूँ। नहीं, पापा के पास तो सब घर में होता था, क्योंकि पापा तो टूल्स वाली कंपनी में ही तो थे। But this is epic. चलो, चलो मेजर करने। मेरी वॉल सुनी ना रहते। क्या करूँ? अच्छा, let's measure the whole wall. अब मैं बताऊँ क्या करेगा? तू बताइए क्या करेगा? Hold it. अच्छा, तो फिर मेरे को फोन रखना पड़ेगा। नहीं, फोन मत रख। हाँ, मेरे को चुभना नहीं चाहिए। The whole wall is about 150. You can't put above this. How will you see anything? We are not going to go so high. Yeah, so this high. ये तो बहुत high है। This high to this low, say 50 inches. 152 by 50. पता नहीं क्या बोले जा रहा है। 152 by 50. अच्छा, नहीं तो बीच में ये minus this. What is it? Minus. So इतना 10. कितना ऊपर जाएगा एक मिनट बताइयो। ये जितनी बोट लगी है उसी लेंथ, उसी का ना हाइट, तो इसके साइड पे भी लगेगा, बोट के साइड पे भी। हमने काफी पिक्चर्स तो कर ली है, ऑलमोस्ट शॉर्टलिस्ट करनी है, तो ये रही हमारी पिक्चर्स शॉर्टलिस्टेड। आपको फाइनल वॉल दिखेगी, पर एक गड़बड़ है। सो गाइज, आई थिंक वी विल नॉट बी एबल टू कम्प्लीट दिस वॉल टूडे, दिस इज वॉट वी कंक्लूडेड। बट द फाइनल पिक्चर्स आर हियर। यस, इतना काम हो गया कि हमने फाइनल कर ली है लड़ाई झगड़े करके। And we've also finalized the design. किस डिजाइन से फ्रेम लगने वाले हैं इन इस वॉल पे, कितने फ्रेम्स लंबे चौड़े, एग्जैक्टली कि कौन से किस साइज की कौन सी पिक्चर बनेगी, उतना काम हमने कर दिया है।
Now we are again going to the store to give the order, but he's told us that he'll not be able to give it to us today. तो ये व्लॉग हमको यही छोड़ना पड़ेगा. एटलीस्ट एक दिन तो लगेगा. एक दिन तो एटलीस्ट लगेगा. कल शाम तक आएगा, फिर हमको कील ठोक के फिर हमको सारा लगाना पड़ेगा. बट आधा काम हमने कर लिया सक्सेसफुली. ये देख लीजिए खाली वॉल को आखिरी बार, क्योंकि नेक्स्ट व्लॉग में हम आपको दिखाएंगे कि ये कितनी भरा हुआ है. आई होप बढ़ जाए, क्योंकि हमने यहाँ पे डिसाइड कर लिया कौन सी पिक्चर कहाँ पे आएगी और कितनी आएंगी. ठीक है, चलो गाइज, आई होप यू हैड फन. और अगर नहीं आया तो सॉरी, बिकॉज ये काफी लंबा काम था जो मुझे लगा एक ब्लॉग में कवर हो जाएगा, पर हो ही नहीं पा रहा. बाकी ब्लॉगर्स कैसे करते हैं आई डोंट नो, बट दे आर वेरी शार्प. चलो, दिस इज अस साइनिंग ऑफ. बाय. हेलो. ओके, अब पता क्या चल रहा है? बोलो मिस्टर एंड ओके ठीक है, से बाय बाय. बाय बाय, सी यू सून. क्या भर दिया मुंह में, खजूर खा रहा है मेरा बच्चा. चलो ठीक है, ओके बाय.